शहर के बीचों बीच नई सड़क चौराहा जो टूटा फूटा क्षतिग्रस्त होने से वर्षों से अपनी बदहाली किस्मत पर रो रहा था, उसके मरम्मत और जीर्णोद्धार का कार्य सामाजिक कार्यकर्ता पूर्व पार्षद हाजी मोहम्मद शाहिद अली मुन्ना ने अपने पैसे से अपने साथियों और राजमिस्त्री के साथ करने का सराहनीय प्रयास किया। चिलचिलाती हुई धूप में मोहम्मद शाहिद मुन्ना ने अपने साथियों और लेबर मिस्त्री के साथ पहुंचकर चौराहे की मरम्मत करने के लिए चौराहे पर हल्ला बोलकर मोर्चा संभाला और चौराहे की मरम्मत कराई। हम संदेश शहर के लोगों को ये देना चाहते हैं कि बनारस में जो पर्यटक आते हैं, दर्शनार्थी आते हैं, स्नानार्थी आते हैं, वो यहाँ से एक अच्छा मैसेज लेकर के जाएं कि बनारस साफ सुथरा अच्छा शहर और इस देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी का संसदीय क्षेत्र, यहाँ पे सब कुछ अच्छा है। इसी हिसाब का हम संदेश लोगों को देना चाहते हैं।